अस्सलामुअलैकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सर्दियाँ आ चुकी हैं और खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, चेस्ट इन्फेक्शन की हर किसी को शिकायत रहती है। तो इसलिए मैं आप लोगों के साथ आज चाय की रेसिपी शेयर करूँगी। इसको पीने से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो जल्दी से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपने एक पैन में 2 कप पानी के ले लेने हैं। और इसको आपने पहले बॉयल आने देना है। फिर उसके बाद इसमें जाएंगे 2 से 3 लौंग, एक ये मुलट्ठी का टुकड़ा, आपको किसी भी पंसार के स्टोर से आसानी से मिल जाएगा। उसके बाद ये 2 से 3 छोटी इलायचियाँ जाएंगी इसमें। और उसके बाद ये जाएगा एक दालचीनी का टुकड़ा, ये हम डाल देंगे इसमें के अंदर। और इसके बाद जाएगा इसमें छोटी चम्मच काटा हुआ अदरक। तो बस इन सारी चीज़ों को हमने 5 मिनट के लिए उबाल आने देना है, ताकि इन सब चीज़ों का जो असर है वो सारा अच्छे तरीके से निकल आए। तो तकरीबन 5 मिनट उबालने के बाद अब हम इसमें हमने काली चाय की पत्ती ऐड कर देनी है। और इसको तकरीबन हमने इतनी देर ही उबालना है जब तक इसका अच्छा सा कलर ना आ जाए। और इसका कलर आने के बाद अब 1 कप हमने इसमें दूध के शामिल कर देना है। तो बस अब हमने इसमें चीनी शामिल कर देनी है। तो तकरीबन 5 मिनट पकाने के बाद हमारी चाय बिल्कुल तैयार है। आप इसको किसी भी टाइम पी सकते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है, चाहे छोटे हों चाहे बड़े हों, ये चाय सबके लिए बहुत मुफीद है। दिन में सिर्फ़ 1 बार आप ये चाय पीने से आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। आपकी खांसी, नज़ला, ज़ुकाम जैसी सारी शिकायतें अल्लाह की फ़ज़ल से बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में कोई नई सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।